ये देखें जनाब, ये हमारे शामिर भाई हैं। शामिर भाई बात सुनो, क्या कर रहे हो यार? काम कर रहा हूँ। क्या काम करो, हमें भी बताओ बस यार। ये अब इसकी गैस कवर की है मैंने, इसके बाद इसको सर्विस करूँगा इसकी मैं। सर्विस कितना टाइम लगता है इसकी गैस कवर करने में? तकरीबन कम से कम आधा घंटा। गैस वो चार्जिंग करनी पड़ती है इसकी। अच्छा अच्छा ठीक है, चेक पहले करना गैस पड़ता है। चार्जिंग हाँ करते हो, फिर उसके बाद यानी कि आप इधर रिपेयर कर रहे हो। हाँ जी। सही सही सही।